नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल पाठशाला के इस चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं कि कीबोर्ड के अंदर जो वायर होते हैं, केबल होती है, अगर वो ख़राब हो जाए या टूट जाए तो उसको कैसे जोड़ें। ये ज़ेब्रोनिक का कीबोर्ड है जिसके वायर टूट गए हैं, इसको जोड़ेंगे और ये बताने का प्रयास करूँगा कि किस वायर को कहाँ जोड़ते हैं और कैसे आप कीबोर्ड के इस यूएसबी वायर को चेंज करके कीबोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। सभी नटों को प्रॉपर तरीके से खोल लेंगे। दोस्तों, इसके अंदर जो कार्बन की ये पेड होता है और ये इसकी पीसीबी होती है दोस्तों, जिसके थ्रू ये पूरा कीबोर्ड काम करता है। ये कार्बन की लेयर है, ये पूरा ट्रैक आप जो देख रहे हैं, इससे कनेक्टेड होकर इस पीसीबी के थ्रू ये पूरा जो कीबोर्ड है वो काम करता है। ये पीसीबी देखिए दोस्तों, दिखने में ऐसी होती है, इसमें कार्बन के ट्रैक होते हैं और कार्बन की ये जो कीबोर्ड का जो ये कीपैड होता है, इस पे ये टच होता है, जिसके माध्यम से ये पूरा चलता है। इसमें देखिए एलईडी इंडिकेशन जो आपको अलग अलग सिलेक्शन पे या कीबोर्ड ऑन इंडिकेशन दिखाते हैं, उसके रहते हैं। और यहाँ पर देखिए कनेक्शन करने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है। जो भी इसके ट्रैक हैं, इसको सोल्डिंग आयरन से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। प्रॉपर तरीके से ट्रैक को साफ़ कर लेंगे ताकि वायर अच्छे से कनेक्ट हो जाए। इसमें देखिए ये वायर के टुकड़े इसमें जो टूटे हुए लगे हुए हैं, इनको अच्छे से निकाल लेंगे, साफ़ कर लेंगे। दोस्तों, ये जो पीसीबी होती है, इस पे जो वायर होते हैं, 4 वायर कनेक्ट होते हैं। यूएसबी के अंदर 4 वायर होते हैं। अलग अलग जगहों पे अलग कलर कोड हो सकते हैं, पर अगर आप सही तरीके से इसको ट्रेस करना और ट्रेस करने के बाद में इसकी जो कोडिंग लिखी होती है उसके हिसाब से इसको सॉल्व करना अगर सीख जाते हैं, तो आप किसी भी प्रकार के कीबोर्ड को सही कर सकते हैं। सभी तारों को प्रॉपर तरीके से टीनिंग कर लेंगे। टीनिंग करने के बाद में जो भी हमारी सोल्डरिंग के लिए ज़रूरत होगी, उतने लंबे वायरों को हम कट कर लेंगे। ये देखिए सभी वायर हैं, इसमें वाइट कलर का है, ऑरेंज है, ग्रीन और ब्लू, 4 वायर हैं इसमें। अब वायरों को इसमें कनेक्ट करेंगे। पहला वायर जो वाइट वाला है वो हमने कनेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों, मल्टीमीटर की सहायता से राइट साइड से जो यूएसबी के अंदर जो पिनें होती हैं यूएसबी जैक के अंदर, उसको हम इन वायरों से चेक करेंगे ताकि ये पता चले कि हमारे ये वायर सही हैं या ख़राब, और किसको कहाँ कनेक्ट करना है। इसके लिए इसको ट्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है। इसको ट्रेस करने के लिए मल्टीमीटर को बज़र पे करेंगे। बज़र पे करने के बाद में एक तरफ हमारा, जैसे देखिए प्रॉप पे मैंने पिन लगा के रखी है और यहाँ पर जो भी हमारा दूसरा एंड है उस पे हम यहाँ वायर को चेक कर रहे हैं। ये अगर आपका सही है वायर तो बज़र बताएगा, बज़र आपको सुनाई देगा। और इस तरह पूरे वायरों को चेक कर लेना है प्रॉपर तरीके से। कई बार क्या होता है, 2 चीज़ें होती हैं, या तो वायर हमारे खिंचाव की वजह से टूट जाते हैं और कीबोर्ड हमारा ख़राब होता है, या हमारे जो कीबोर्ड के जो वायर होते हैं जो जाके कंप्यूटर में प्लग होते हैं, वो वायर कई बार हमारे कहीं से ब्रेक हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो हम दूसरी लीड चेंज करके
हमारे कीबोर्ड को हम रिपेयर कर सकते हैं। अब इस तरह एक एक वायर को ट्रेस करेंगे। ट्रेस करने के बाद में हम इसको जोड़ते जाएंगे। वायरों को प्रॉपर सॉल्ड करेंगे, आपस में शॉर्ट ना हो। एक एक करके ऐसे चारों वायर को जोड़ेंगे। अब देखिए दोस्तों, ये जो इसमें आप देख रहे हैं वाइट कलर का वायर, इसमें वाइट कलर का वायर जो है इस पीसीबी पे जहाँ वी लिखा हुआ है यानी कि वोल्टेज, वहाँ पे जुड़ा हुआ है। जो ब्लू वायर है वो ग्राउंड का है। और यहाँ पर आप देखेंगे ऑरेंज और ग्रीन वायर जो है, तो ऑरेंज और ग्रीन वायर के बारे में इसमें लिखा रहता है DC। तो D मतलब होता है डाटा और C मतलब आपका रहता है क्लॉक। तो यहाँ पर ये सब वायर प्रॉपर तरीके से एक कंटिन्यूसली जो आपका 1 2 3 4 की श्रेणी में है, इसको ट्रेस करके और अच्छे से जोड़ना है। ये वायर अगर गलत होंगे तो इस गलती में कीबोर्ड काम नहीं करेगा। और कभी भी ये अगर शॉर्ट हो या प्रॉपर तरीके से ना जुड़े हों तो कृपया इसे कंप्यूटर में ना लगाएं। आप पूरी तरह श्योर हो जाएं मल्टीमीटर से ट्रेस करना या इसको कलर कोडिंग के हिसाब से अगर आपने पहचान इसकी वो की हुई है तो आप प्रॉपर तरीके से जोड़ने के बाद ही इसको कंप्यूटर में प्लग करें। दोस्तों, बात रही वायर टूट के अलग हुआ है, इस कंडीशन में हम इस तरह कर रहे हैं। अगर कोई वायर जुड़ा हुआ है और उसके कलर कई बार चेंज भी हो सकते हैं, मान लीजिए कि हमारा जो पहले वायर लगा था और वो ख़राब हो गया है, हम उसको चेंज कर रहे हैं और हमारे पास जो दूसरा वायर है उसके कलर अलग हैं, कलर कोडिंग उसके वायरों की अलग है, तो भी इस प्रकार से आप उन वायरों को ट्रेस करके एक प्रॉपर तरीके से प्रॉपर जगह पे कनेक्ट करके अपने कीबोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। अगर सेम वायर हैं तो आपको सुविधा होगी, आप डायरेक्ट एक दूसरे वायरों को देखकर और सेम कीबोर्ड सेम वायर में आप इस चीज़ को चेंज कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, वायर पूरी तरीके से कनेक्ट कर लिया है मैंने। और ये देखिए वाइट, ये देखिए ये कनेक्ट करने के बाद में इंडिकेशन देने लगा है और यहाँ पर कंप्यूटर मेरा कनेक्टेड बताने लगा है। अब मैं इसको डायग्राम के माध्यम से आपको बताऊंगा। जैसे कि मेरे हर वीडियो में मेरा एक मेथड रहा है कि मैं कोई भी चीज़ प्रैक्टिकल और उसके साथ में थ्योरेटिकल बताने का भी प्रयास करता हूँ। दोस्तों, मेरा जितना भी नॉलेज रहता है या जो भी चीज़ें हैं जो मैं प्रैक्टिस करता हूँ या जो भी चीज़ें मैं गेन करता हूँ, उस चीज़ को मैं बताने का जो मेरा तरीका है वो इसी तरह मैं बताने का प्रयास करता हूँ कि उस चीज़ को प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल दोनों बताऊं, ताकि जो लोग तकनीकी रूप से टेक्निकल रूप से उतने प्रशिक्षित नहीं हैं या ट्रेंड नहीं हैं, या मान लीजिए कि ट्रेंड भी हैं तो उनको इस चीज़ की जानकारी नहीं होती है, तो उनके लिए ये मैं इस तरह से जानकारी वो करता हूँ ताकि कोई भी आम लोग भी अगर थोड़ा बहुत भी टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं तो उसके आधार पर ये चीज़ें अपने घर पे ही कर सकते हैं। अगर थोड़े बहुत उनके पास इंस्ट्रूमेंट है, सोल्डिंग आयरन है और कुछ चीज़ें हैं तो वो रिपेयर कर सकते हैं। बाकी जो प्रोफेशनल लोग हैं जो कंटिन्यू इसको रिपेयर करते हैं या ऐसी चीज़ों को रिपेयर करते हैं, उनकी सहायता के लिए भी ये वीडियो हो सकता है। इसमें देखिए मैंने ये डायग्राम बनाया है। डायग्राम में जो पिन नंबर मैंने 1 2 3 4 राइट से लेकर लेफ़्ट तक मैंने राइट में पिन नंबर 1, फिर उसके बाद में लेफ़्ट में बढ़ते हुए 2 3 4 ऐसी पिनें हैं। और यहाँ पर देखिए ट्रैक में कहाँ कैसे क्या जुड़ा है और जो हमारा USB जैक होता है उसमें क्या क्या होता है, इसके बारे में मैं यहाँ पर डायग्राम के माध्यम से बताने का प्रयास करता हूँ। पिन नंबर 1 जो है उसका वायर सफ़ेद है। सफ़ेद कलर के वायर को हम V पॉजिटिव यानी V वाले जगह पे जोड़ेंगे। पिन नंबर 1 मतलब USB जैक का पिन नंबर 1 जो है वो आपके पॉजिटिव वाले पे जुड़ेगा। पिन नंबर 2 जो है ऑरेंज कलर का वायर है वो आपके D यानी कि डाटा पे जुड़ेगा। ये कीबोर्ड की जो PCB है उसमें कहाँ कनेक्ट होगा,
ये देखना है दोस्तों। कीबोर्ड की जो पीसीबी है इसमें ये आपको 4 पॉइंट मिलेंगे और इन चारों को ऐसे कनेक्ट करना है। ठीक है, तो देखिए आपका जो ये पीसीबी है और ये जैक है, इसके माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि देखिए पीसीबी किस साइड है और ये जैक है। पिन नंबर 1 जो है यूएसबी का जैक, इसमें आप वी पॉजिटिव पे जोड़ेंगे, बी पॉजिटिव पे जोड़ेंगे। ठीक है, पिन नंबर 2 जो है वो ऑरेंज कलर का आपका डी यानी डाटा पे जोड़ेंगे, 3 जो है वो आपका क्लॉक पे, और 4 नंबर जो है वो आपका नेगेटिव वोल्टेज होते हैं। तो इस तरह पिन 1 नंबर और 4 नंबर आपका प्लस माइनस हो गया, और पिन नंबर 2 आपकी डाटा हो गई, पिन नंबर 3 जो हो गई आपकी क्लॉक हो गई। इस तरह आप कनेक्टेड करते हैं। वायरों को कलर कोड के हिसाब से बताया है, सफ़ेद, ऑरेंज, ग्रीन और नीला, मतलब सफ़ेद, ऑरेंज है ना, संतरा कलर, हरा और नीला। इस तरह से ये चीज़ें दोस्तों कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद में आपका कीबोर्ड, जैसा कि मैंने बताया, प्रैक्टिकली करके आपका कीबोर्ड सही हो जाएगा और लगाने के बाद में प्रॉपर वर्क करेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताना चाहा कि ख़राब कीबोर्ड को कैसे रिपेयर करते हैं। नमस्कार।